हेलो फ्रेंड, मैं रॉबिन्स कुमार naukridaily.com के इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड, इस चैनल पर मैं समय समय पर आपके लिए सरकारी नौकरी से रिलेटेड और एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो शेयर करता हूं। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो ये सारे वीडियोस देख लें और पसंद आने पर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे आने वाले सारे अपडेट्स डायरेक्टली आपको नोटिफाई किए जा सकें। तो आइए फ्रेंड, देखते हैं आज के इस सेशन में मैंने आपके लिए कौन सी न्यूज़ चुनी है। अब 6 महीने में भर्ती प्रक्रिया पूरी करेगा रेलवे। ये पेपर है 18 दिसंबर 2017 का। इलाहाबाद सिटी का एडिशन मैंने ओपन कर रखा है आपके सामने, और यहाँ बात हो रही है रेलवे में जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है उसको कंप्लीट करने में जो लगभग 2 साल का समय लग जाता है, उसको अब कम करके इसको 6 महीने में पूरी करने की कोशिश की जाएगी। एक हाई प्रोफाइल अधिकारियों की मीटिंग थी और उसके अंडर में ये निर्णय लिया गया है कि अब जो आगामी जो भी परीक्षाएं होंगी, भर्ती प्रक्रिया होगी, उसको 6 महीने में पूरा करने की कोशिश करें। और इसमें आपको एक लास्ट में ये सेक्शन देखें, दिसंबर 2016 में रेलवे कर्मचारियों की संख्या 13 लाख थी, जबकि ग्रुप सी और डी श्रेणी में 2,25,823 रिक्तियां हैं। रेलवे द्वारा उपलब्ध कराए गए आंकड़े के अनुसार सुरक्षा श्रेणी में 1,22,911 रिक्तियां हैं और 17,464 रनिंग स्टाफ कम हैं। तो फ्रेंड, जो भी स्टूडेंट्स हमारी naukridaily.com पे रेलवे से रिलेटेड जॉब सर्च करते हैं और इस पेज को रेगुलर विजिट करते हैं, तो उनके लिए काफ़ी अच्छी और पॉजिटिव न्यूज़ है। तो अब आप इन जॉब्स के लिए जी जान से लग के तैयारी करें और 6 महीने में आपको इसमें भर्ती प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। आपको इसमें जॉब मिलने की संभावनाएं कम समय में हो जाएंगी। तो आई होप फ्रेंड आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।